दोस्तों अब हम आए हैं मिर्ज़ापुर का नाम जो कि आपने बहुत ज़्यादा सुना है वेब सीरीज़ में। यह आज हम आपको मिर्ज़ापुर का रेलवे स्टेशन दिखाने वाले हैं। ये हमारी यहाँ ट्रेन चलने वाली है और पीछे आप देख रहे हैं ये हमारी ट्रेन है और गाड़ी चलने वाली है। चलो ये मिर्ज़ापुर हम सब आए हैं मिर्ज़ापुर घूमने। यह मिर्ज़ापुर का रेलवे स्टेशन है और यहाँ आप देख रहे हैं जैसे कि ट्रेनें आ रही हैं जा रही हैं। हमारी भी यहाँ ट्रेन खड़ी हुई है। अब हमारी ट्रेन चल चुकी है मिर्ज़ापुर से। अब जो अगला स्टेशन पड़ेगा अब हम आपको वो दिखाएंगे। इसमें आगे वीडियो में जुड़े रहिए। आपको हम पूरी ट्रेन की यात्रा इसमें कराने वाले हैं। किस तरह से स्टेशनों पर क्या क्या मिलता है सब दिखाएंगे आपको। जुड़े रहिए इस वीडियो में। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, वीडियो को लाइक कर देना। अब जो हमारा अगला स्टेशन आया है वो है चुनार। अब हम अगला स्टेशन जो पहुंचने वाले हैं वो है पंडित दीनदयाल उपाध्याय, जो कि पहले मुगल सराय के नाम से जाना जाता था। अभी आप वीडियो में आगे जुड़े रहिए। हम आपको हर स्टेशन जो यात्रा में पड़ने वाला है आप देख पा रहे हैं। बिल्कुल साधारण सा स्टेशन है और मेरे पीछे आप देख पा रहे हैं बहुत ज़्यादा भीड़ यहाँ नहीं है, बहुत ही कम यात्री हैं और एक ही ट्रेन है और एक ही प्लेटफॉर्म है यहाँ पर। ये देखिए नाश्ता पानी चल रहा है, चाय और पराठे। आलू के ट्रेन में ट्रेन का आलू चाय खा रहे हैं। आलू तुमने खाए ना? अपना खा रहे हैं। हाँ भाई लाला मजा आ रही ना? आ रहे बिल्कुल बढ़िया। क्या खा रहे हो? लोको पायलट तो मिल गया भाई साहब। पहले आप ट्रेन ज्यादा लेट हो गई है, परेशान हो रहे हैं। हाँ भाई क्या कहना चाहते हो अभिषेक जी? हम चाहते हैं लोको पायलट से उसकी समस्या पूछी जाए, क्या समस्या है उनकी, कौन सा समस्या का निराकरण करा जाए जिससे हम अपने गंतव्य पर वक्त से पहुंच सकें। बिल्कुल सही बात है। बताओ ट्रेन से लेट है, धूप से परेशान है। तनुज जी हमारे चाय और बिस्कुट, चाय और पराठा। ये हमारे सेल्फी भैया चाय नमकीन दो भैया इधर भी चाय। ये हमारे भोला भैया और दिव्य जी। हाँ भाई कुछ खा पी लो। क्या खा लिया? खा के बैठे हम तो। क्या देख रहे हो मोबाइल में? कनेक्ट करो। हाँ भाई अंकित जी क्या कहना चाह रहे हो? मजा तो बहुत आ रहा है ट्रेन में। आ रहा है? ट्रेन तो पहली बार देखी है जो कि ये अब हम आ चुके हैं मुगल सराय रेलवे स्टेशन, जो कि अब नया नाम इसका पंडित दीनदयाल उपाध्याय रेलवे स्टेशन है। अभी हम आपको दिखाते हैं रेलवे स्टेशन का व्यू। बहुत ज़्यादा यहाँ भीड़ है। पंडित दीनदयाल उपाध्याय रेलवे स्टेशन। ट्रेन हमारी करीब 3 से 4 घंटे लेट हो चुकी है और यहाँ हम अब जा रहे हैं पानी लेने के लिए। यहाँ फल ताज़ा फल मिल रहे हैं, बड़े ही अमरूद पपीते, बहुत ही बढ़िया बड़े बड़े अमरूद, जो कि यहीं पे देखने को मिलते हैं इलाहाबाद में या फिर मुगल सराय में। ये देखिए इतने बड़े बड़े अमरूद कहीं नहीं मिलेंगे देखने के लिए। बहुत बढ़िया बढ़िया भेलपूरी बनाए सर। नहीं सर ये देखिए सर, ये देखिए ये आगे चल पानी। ये कितना पुराना रेलवे स्टेशन बना हुआ है, बहुत ही बड़ा और पुराना। इसकी शक्ल केजरीवाल जी से मिलती है। केजरीवाल कैसे लग रहे हैं? यहाँ स्टेशन पे हम एक बार और आए थे पहले जब हमारी ट्रेन छूट गई थी। बहुत ही बड़ा रेलवे स्टेशन है यहाँ पर जो सबसे अच्छी चीज़ है यहाँ के जो अमरूद, इतने बड़े बड़े अमरूद कहीं देखने को नहीं मिलते। मैं अभी आपको दिखाता हूँ आगे। इतने बड़े अमरूद मैंने कहीं नहीं देखे। यहाँ पर जब आओ ज़रूर खा के जाएँ अमरूद।
अब हो चुका है लंच का समय। आलू के पराठे, दही, मटर की सब्जी, आलू की सब्जी, और ट्रेन चल दी है मुगल सराय से, मतलब कि पंडित दीनदयाल उपाध्याय से। चाय बोलो भाई, चाय। हमारी गाड़ी पहुंच चुकी है गया जंक्शन पे। बोध गया जाने के लिए यहाँ से आप उतर सकते हैं गया जंक्शन। ये ट्रेन में सभी लोग आने वार्तालाप करते हुए। और जैसी पलटी सबन को मन्नू गुरुजी तो लड़ रहे की पलटी को हमारा दुख हो, हमारा चश्मा। भैया मैं भी आऊंगा क्या आपकी वीडियो में? भैया गया जंक्शन बिहार हमारी ट्रेन पहुंच चुकी है और अब यहाँ से ट्रेन निकल भी चुकी है। अब हमारा स्टेशन भी अब कुछ ही देर में आने वाला है। करीब 1 घंटे के बाद हमारा स्टेशन आ जाएगा। भैया नरसा खाजा, ये है बिहार का प्रसिद्ध डिश भैया ये गरम ताजा में, जो कि ट्रेन में मिल रहा है। इसका टेस्ट बहुत ही स्वादिष्ट है और ये भैया बेचने वाले हैं। भैया ये गया वाले। हेलो रुमाल जुराब टोपी मकलर दिलवा चेकर बीमार अब बसपा के राज में आज योगी राज में सारा दवा पड़ा। यह है सोन नदी गया जी में। पानी यहाँ नहीं है, सूख गई है, लेकिन जब बाढ़ आती है तो बहुत ज़्यादा ये नुकसान करती है। ये इसके ऊपर बना हुआ बहुत बड़ा पुल। आज हमारी ट्रेन बहुत ज़्यादा लेट हो चुकी है, करीब 4 से 5 घंटे। हमें ट्रेन में बैठे हुए 18 घंटे से ज़्यादा का समय हो चुका है। अब रात होने को है। हमारा स्टेशन अभी करीब 1.5 से 2 घंटे दूर और है, लेकिन नज़ारा बहुत ही शानदार है, जैसा कि आप वीडियो में देख पा रहे होंगे। और आगे अभी हम दिखाएंगे आगे की क्या क्या है क्या नहीं है। यहाँ ट्रेन में ये चाय बेचने वाले और सब कुछ जैसा कि नॉर्मली मिलता ही है। कोडरमा जंक्शन अब हम आ चुके हैं। बहुत ही बड़ा प्लेटफॉर्म है यहाँ पे कोडरमा का। अच्छा नज़ारा लाइटों का, बहुत ही ज़्यादा सफाई यहाँ देखने को मिल रही है। यहाँ बस 1 या 2 मिनट का यहाँ पे स्टॉपेज है, उसके बाद फिर सीधा चलेगी ट्रेन। तो इसलिए अभी हम ट्रेन के बाहर नहीं जाएंगे, रिस्क नहीं लेना चाहते रात के टाइम कोई भी। हाँ जी, कहाँ पे आ गए हैं? कौन सा स्टेशन पे खड़े हो तुम बाहर? ये कोडरमा है बाबू। बाबू आपको पानी और चाय की व्यवस्था पूरी मिल रही है ना? हाँ, क्या क्या है प्लेटफॉर्म पे बाहर? प्लेटफॉर्म के बाहर अंधेरा ही अंधेरा है। तो बाहर क्यों आए हो तुम लोग? हम लोग रास्ता भटक गए हैं। कायम रहे। हम चाहते हैं कि अंधेरा कायम रहे, क्योंकि हम लोग रास्ता भटक गए हैं। कितने नीले बकलोल नीले हैं, अंबर पर। बाहर आ चुके हैं रेलवे स्टेशन प्लेटफॉर्म पे। जबकि यहाँ ज़्यादा तगड़ा स्टॉपेज और नहीं है, रह जाएंगे फिर हमको लाने पड़ेंगे इनको वापस। भीतर आ जाओ, चलो भीतर आ जाओ, भीतर आ जाओ। नीले जी के शरण में नीले जी हमें लेके आएंगे। नीले तुम संघर्ष करो, हम तुम्हारे साथ हैं। तुम हमारे युवा नेता भैया नीले रंग के नीले कपड़े पहनना पसंद करते मजा आ रहे ना आ रहे हो बता तुम तो। हैं। नीले रंग के सपने देखते हैं। ये ट्रिप पता है नीले भैया की तरफ। यहाँ हमारी ट्रेन की जर्नी होती है समाप्त। यह स्टेशन है पारसनाथ और ये सब लोग जिनके साथ में यहाँ आया हूँ। यहाँ समाप्त होती है हमारी ट्रेन की जर्नी। ये हमारा आखिरी स्टेशन। अब हम स्टेशन पर उतर चुके हैं। मिलते हैं अगली वीडियो में।